नमस्कार, मैं सचिन दीक्षित। इस वक्त मैं खड़ा हूँ नाला सोपारा के तुलिन ब्रिज के नीचे और आप देख सकते हैं घुटने तक पानी मेरे ठीक आ चुका है। यह नज़ारा नाला सोपारा में एक जगह नहीं है। नाला सोपारा रेलवे स्टेशन जाने का जो इलाका है, यात्री अपने अगर कहीं यात्रा करना चाहते हैं तो जरा संभल कर निकले घर से, जरूरी हो तभी घर से निकले, क्योंकि जिस तरह का माहौल है आप देख सकते हैं। इस तरफ तमाम इलाकों की तरफ जल भराव नजर आएगा। तुलिन ब्रिज के नीचे का तुलिन इलाका है। यहाँ से आप राधा कृष्ण होटल से संतोष भवन की तरफ जाएंगे तो लगभग आपको इसी तरह का नजारा नजर आएगा।